और लोग इंडिया के सबसे ताकतवर वॉरशिप के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? ये है आईएनएस विक्रांत, जहां पावर इनोवेशन से मिलती है। 2022 में कमीशन किया गया आईएनएस विक्रांत इंडिया का पहला होम बिल्ट एयरक्राफ्ट कैरियर है। ये मिग-29 के फाइटर जेट्स लॉन्च कर सकता है, एडवांस्ड हेलीकॉप्टर्स लॉन्च कर सकता है, जो इसे इंडियन नेवी के लिए एक गेम चेंजर बनाता है। इंडिया ने अब तक का सबसे बड़ा, सबसे पावरफुल वॉरशिप बनाया है। आईएनएस विक्रांत सच में दुनिया को दिखाता है कि इंडियन इंजीनियरिंग क्या अचीव कर सकती है। प्राउड फील हो रहा है अभी तक?